हेलो दोस्तों, मैं हूं विक्रम और आप देख रहे हैं हमारा चैनल जीके की दुनिया। और इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं राज्यों के उच्च न्यायालय एवं उनके मुख्य न्यायाधीश। जी हां दोस्तों, राज्यों के मुख्य न्यायालय एवं उनके मुख्य न्यायाधीश जो कि अभी तक हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल जीके की दुनिया को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मैं आपके लिए हर दिन नए नए वीडियोज लाता रहूं। तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। कहा जा रहा है इलाहाबाद उच्च न्यायालय। जी हाँ, तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो इसका सही आंसर है गोविंद माथुर। जी हाँ, तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो गोविंद माथुर। अब चलते हैं अगले की ओर। कहा जा रहा है मुंबई उच्च न्यायालय। जी हाँ, तो मुंबई उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो नरेश हरिश्चंद्र पाटिल। जी हाँ, तो मुंबई उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो नरेश हरिश्चंद्र पाटिल। इसी के साथ चलते हैं अगले की ओर। कहा जा रहा है गुवाहाटी। जी हाँ, तो गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? जी हाँ, तो गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो सुमैया बोपन्ना। जी हाँ, तो सुमैया बोपन्ना। इसी के साथ चलते हैं अगले की ओर। कहा जा रहा है कोलकाता उच्च न्यायालय। जी हाँ, तो कोलकाता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो देवाशीष दास गुप्ता। जी हाँ, तो देवाशीष दास गुप्ता। किसके? तो कोलकाता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो देवाशीष दास गुप्ता। तो इसी के साथ चलते हैं अगले की ओर। कहा जा रहा है सिक्किम उच्च न्यायालय। जी हाँ, तो सिक्किम उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो विजय कुमार बिष्ट। जी हाँ दोस्तों, विजय कुमार बिष्ट। अब चलते हैं आगे की ओर। कहा जा रहा है उत्तराखंड उच्च न्यायालय। जी हाँ, तो उत्तराखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहा जा रहा है उत्तराखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो रामेश रंगनाथन। जी, तो रामेश रंगनाथन। तो इसी के साथ चलते हैं आगे की ओर। कह रहा है मद्रास उच्च न्यायालय। जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। कहा जा रहा है मद्रास उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो इंदिरा कुमारी बनर्जी। जी हाँ दोस्तों, इंदिरा कुमारी बनर्जी जो कि एक महिला है। जस्ट तो मद्रास उच्च न्यायालय के उप मुख्य न्यायाधीश जो हैं वो एक महिला हैं और उनका नाम क्या है? इंदिरा कुमारी बनर्जी। इसी के साथ चलते हैं आगे की ओर। कहा जा रहा है दिल्ली उच्च न्यायालय। जी हाँ, तो दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार हमारे रेलवे के एग्जाम्स में पूछा जा रहा है। कहा जा रहा है दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो राजेंद्र मेमन। जी हाँ, तो राजेंद्र मेमन। चलते हैं आगे की ओर। कहा जा रहा है पटना। जी हाँ, तो पटना उच्च न्यायालय। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट जो कि बिहार एसएससी में पूछा जा सकता है और बिहार पुलिस में भी पूछा जा सकता है। कहा जा रहा है पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? जी हाँ, तो पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो मुकेश आरसा शाह। जी हाँ, तो मुकेश आरसा शाह। इसी के साथ चलते हैं हमारे इस वीडियो के सबसे अहम और अंतिम मुख्य न्यायाधीश की ओर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कहा जा रहा है जम्मू कश्मीर। जी हाँ, तो जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? जी हाँ, तो जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो गीता मित्तल। जी हाँ दोस्तों, गीता मित्तल जो कि एक महिला है। कहा जा रहा है जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का क्या नाम है? तो गीता मित्तल। दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मैं आपके लिए हर दिन नए नए वीडियोज लाता रहूं। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।